हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं पन की मंदिर। देखिए बाबा को। सिया हूँ मैं, राम सुमिरन करूं, सिया राम का सदा। उसके बाद अपना प्रोग्राम बना कछुआ तालाब के लिए, जो कि भाई बहुत सुंदर है। हाँ, कैसा लग रहा भाई आपको यहाँ पर? बस आपकी कृपा है। ये लोकेशन इतनी सुंदर है कि मेरा आने का मन ही नहीं कर रहा था भाई। घर इतना आप देख सकते हैं, पेड़ पौधे, और ये देखिए बढ़िया कछुआ तालाब जो कि 350 साल पुराना है। इस कछुए को मैं खिला रहा हूँ, लेकिन इसको तो भूख नहीं, लेकिन मुझे भूख लग गई, इसलिए मैंने खाई टिक्की जा करके। सबसे पहले ठीक थी, ज़्यादा अच्छी भी नहीं थी, ज़्यादा ख़राब भी नहीं थी। इसके बाद चले गए हम लोग बढ़िया से रेस्टोरेंट में। वहाँ जाके मैंने ऑर्डर की पाव भाजी, भैया ने ऑर्डर किया डोसा। आज का दिन यही समाप्त होता है। मिलता हूँ अगली नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।